वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने कहा है कि जदीद तामीराती टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से ज़लज़लों जैसे ख़तरात से मौसर तौर पर बचाव मुमकिन बनाया जा सकता है। ज़लज़ला मुतासिरीन के आलमी दिन के मौके पर अपने ख़ुसूसी पैगाम में उन्होंने पाकिस्तान समेत दुनिया भर में कुदरती आफात से मुतासरा अफराद के साथ यकजहती का इजहार किया। उन्होंने 2005 कश्मीर ज़लज़ला के मुतासिरीन को ख़राज अक़ीदत पेश करते हुए कहा, इस सानहे में बिछड़ने वालों की याद आज भी दिलों में जिंदा है और हुकूमत मुतासरा ख़ानदानों के गम में बराबर की शरीक